brought to you by YourQuote, an app that makes you write and perform. तुम बिन शब के सहर होने से डरते थे, तुम बिन शब के सहर होने से डरते थे, हम तो दरिया के नहर होने से डरते थे. तुझ पे लिखी गजल बेबहर ही रही, तुझ पे लिखी गजल बेबहर ही रही, हम जो खुद के शायर होने से डरते थे. कि किश्तों के मकाम में घर ढूंढते हैं अक्सर, किश्तों के मकाम में घर ढूंढते हैं अक्सर, हम जो कभी सपनों में बेघर होने से डरते थे. खेतों को बदल कर बगीचा कर दिया, खेतों को बदल कर बगीचा कर दिया, गांव तो कब से शहर होने से डरते थे. और अगली लाइन दहेज प्रथा से थोड़ी रिलेटेड है. तो खेतों को बदलकर बगीचा कर दिया, गांव तो कब से शहर होने से डरते थे. और व्यापार बने हैं रिश्ते नाते प्यार वफा, व्यापार बने हैं रिश्ते नाते प्यार वफा, गहने भी दहेज के जेवर होने से डरते थे. खुश्क फूलों को किताबों से झाड़ देना, खुश्क फूलों को किताबों से झाड़ देना, किसी शायर को महफिल में मार देना. और दिखानी हो सच्ची मोहब्बत अगर तो, दिखानी हो सच्ची मोहब्बत अगर तो, किसी वैश्या की बेटी को प्यार देना. दिखानी हो सच्ची मोहब्बत अगर तो, किसी वैश्या की बेटी को प्यार देना. और बेचैनियों को समझना हो अगर तो, बेचैनियों को समझना हो अगर तो, माँ के बेटों के सर पे बुखार देना. था नींदों का दुश्मन मोहब्बत भला कब, बिस्तर से खटमल झाड़ देना. और खारों के जैसा ही बनना हो साहब, इबादत में पुष्पों को वार देना. 3/10 तो फेंक दिया जाता हूँ और 7/10 फूंक दिया जाता हूँ. किसी के काश के उम्मीद का कश तो किसी के महबूब के मुरीद का कश. 3/10 तो फेंक दिया जाता हूँ और 7/10 फूंक दिया जाता हूँ. किसी के काश के उम्मीद का कश तो किसी के महबूब के मुरीद का कश. किसी की यारियों की शाम का कश तो किसी के बेचारियों के आराम का कश. किसी के सुबह की कब्ज़ का कश तो किसी की रूह और नब्ज का कश. किसी के परेशान दोपहरियों का कश तो किसी की वीरान दहरियों का कश. किसी के चाय के साथ का कश तो किसी के हाय और बाय का कश. तो तुम्हारी ज़िंदगी की हर डगर हर कशमकश का कश मैं खुद का 3 और तुम्हारा 7 मेरा 10. बहुत बोला मगर अब शांत रहना था. इस कविता में सरदार कश यानी सिगरेट को बस इतना ही कहना था. तो ये 3/10 हुआ सरदार के नाम और बचे 7/10 किसी गुमनाम राम के नाम. तेरे धुएं की है तलब नहीं मुझे, तेरी राख के लिए है अदब नहीं मुझे, मगर मेरे महबूब को न जाने क्यों मुझसे ज़्यादा है पसंद तू. तेरे धुएं का जब कभी एक कश वो भरती है, एक सुकून चेहरे पे मुख्तसर से रहती है, जो उनकी उंगलियों को छू मैं लेता हूँ जब वो मुझे तुम्हें चूमने को कहती है. महज इतने में इस बेकरार दिल को करार आता है, और जब वो फूंकती हैं धुआं मेरी ओर मुझको छेड़ने को, बस तुम्हारी उस ही कश पे मुझको प्यार आता है, और तुम्हें ही चूमने के खातिर वो जो जायका उनकी लबों का दो चार आता है. तो तेरा धुआं खुदा की रहमत है सबको पसंद नहीं आता, तेरा धुआं खुदा की रहमत है सबको पसंद नहीं आता, वरना मेरा महबूब क्यों सबसे दूर मुझको खलवत में लेके जाता. बस उस एक अकेले कश के लिए, बस मैसर उनस ए वक्त के लिए, मैं हर बार बेबस कश तेरी मात खाता हूँ, मैं हर बार तेरे धुएं में इश्क को ढूंढता हुआ मुसलसल खुद की राह को ही भूल जाता हूँ. और महज 3 बजता है जब तेरा हिस्सा, मैं तेरे साथ के साथ को राख पाता हूँ, और फिर बेबस तेरे उस 3 के जैसा वापस इस जहाँ में लौट आता हूँ. ए इंसान के फेफड़ों में कालिख पोतने वाले, तुझे तो कूचाए दिल का रास्ता मालूम है उनके, तो अगली बार अपने धुएं के संग जब जाना, तो उनके दिल के दरवाज़ों पे मेरा नाम लिख आना. तेरे इश्क का हिस्सा तो है बस 7/10, मैं हो जाऊँ उनके इश्क का 3/10. अब जो फूकते होंगे उन्हें पता है कि फेंक कैसे जाते नहीं हैं, कुचलते हैं. तो ये लड़कियों के लिए रिवायत की तरह, इश्क भी कुचल ही देगी वो, तुझे फूंक मुझे पाँव से मसल ही देगी वो. ये कह के कभी बिल्कुल ही चुप सा हो गया, लिया एक कश और उसकी धुएं में खो गया, मगर एक आखिरी आवाज़ बाकी थी राख की वो ताज, और धुएं की परवाज़ बाकी थी कहा कश के सरदार ने कि जा गए कभी तेरे संग के उस आखिरी कश के बाद से कभी. वो नहीं 3/10 मेरा पाँव से कुचलती है,
इस बार लौटूंगा जो दिल में तो झांक लूंगा मैं, शायद अब भी किसी हिस्से में वो तेरा नाम रखती है। थैंक यू।